Hello everyone, welcome to Study Life. In this module of control and coordination, we are going to discuss the next part of the chapter, which is discussing about synapse. So my dear students, let's begin with understanding what exactly the synapse is. Yes, last lecture mein hum logon ne synapse ke bare mein thoda sa overview liya tha. So now in this lecture, let's understand synapse in more greater detail. Yes, now the gap, it is the gap or space between two neurons. Okay, in simple sense, when we talk about synapse, two neurons ke beech ka gap, there will be very very minor gap in nanometers, and that gap is what is called as synapse. Okay, at the same time, this gap is necessary for movement of neurotransmitter के movement के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है ये. अभी neurotransmitter move होता कैसे है, synapse के through passage होता कैसे है, वो सब हम लोग पढ़ने वाले हैं. but right now at the moment synapse का दो function हो जाता है, एक वो space है जो दो neurons को अलग कर देता है, at the same time it will also allow the easy passage of neurotransmitter. Connecting to this point, we also have to understand the properties of a nerve fiber. Okay, nerve fiber ke, that is neurons ke, kya kya properties hai, wo hum log ko samajhne hai. Sabse pehle is excitability. And irritability. Okay. Excitability and irritability मतलब क्या? The only मतलब is that they have ability to perceive stimulus. Okay, stimulus को receive करना and to go in the state of activity. मतलब stimulus को receive करो and further conduction करो, तो that is what is the meaning of excitability and conductivity, irritability. Now excite मतलब कोई neuron तब excite होगा या तब stimulate होता है जब उसको कोई एक बाहर से impulse मिलता है, और वही impulse जब होता उसको neuron को मिलेगा या nerve fiber को मिलेगा तो excite हो सकता है या irritate हो सकता है. The only purpose of this is to pass that signal towards the central nervous system. Okay. Second is what is called as conductivity. Now conductivity in simple terms is to allow the transmission of impulse. Simple. Impulse जो आया है उसको transmit करने में हेल्प करता है, ठीक है. थर्ड इज ये जो सिग्नल जो हम लोग बोलते हैं, नाउ दिस सिग्नल इन नर्व फाइबर इज व्हाट इज कॉल्ड एज स्टिमुलस. नाउ स्टिमुलस कैन बी एनी डिटेक्टेबल फिजिकल और केमिकल चेंज. It can be any detectable physical chemical change which can bring about excitation of nerve, muscle or organ. Okay, so उसको आप बोलते हो stimulus. अभी एक मिनिमम स्टिमुलस होना हर बार ज़रूरी है. अगर आपको नो कंडक्शन करना है, सो यू रिक्वायर अ मिनिमम अमाउंट ऑफ स्टिमुलस. दिस मिनिमम स्टिमुलस विच इज प्रेजेंट इज कॉल्ड एज द थ्रेशहोल्ड स्टिमुलस. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट स्टूडेंट्स, थ्रेशहोल्ड स्टिमुलस मतलब क्या कि एक मिनिमम अमाउंट ऑफ स्टिमुलस विच इज रिक्वायर्ड फॉर द प्रोसेस ऑफ कंडक्शन. ठीक है, इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज सबलिमिनल स्टिमुलस. क्या बोलेंगे इसको, सब लिमिनल स्टिमुलस. एंड दिस इज द वीक, द मिनिमम स्टिमुलस रिक्वायर्ड
एंड इसके जैसे और एक टर्म है विच इज कॉल्ड एज सुप्रा लिमिनल. सुप्रा लिमिनल इज द स्ट्रॉन्ग स्टिमुलस, ठीक है, स्टिमुलस. बट थिंग इज कि स्ट्रॉन्ग स्टिमुलस होगा तो भी इट इज गोइंग टू हैव द सेम डिग्री ऑफ इम्पैक्ट. ऐसा नहीं होगा कि अगर आप 10-fold इम्पल्स दे रहे हो तो इम्पल्स कंडक्शन उतना ज़्यादा हायर इंटेंसिटी. तो सबका अपर लिमिट भी है, लोअर लिमिट भी है. सो सुप्रा लिमिट इज द अपर लिमिट. उसके ऊपर अगर आप देते हो स्टिमुलस तो भी द इफेक्ट विल बी सेम डिग्री. ओके, तो द इफेक्ट विल बी सेम. So subliminal and supraliminal are the two different types of stimulus which we can find. Talking about fourth one, which is called as the summation effect. Now, when we talk about summation effect as whole, summation effect मतलब क्या कि अगर मान लो if I give small stimulus, ठीक है, individual small stimulus will have no effect. It is not going to have any effect. But many such small stimulus, ऐसे छोटे छोटे काफ़ी सारे stimulus मैं एक साथ दे रहा हूँ in quick succession. Quick succession मतलब क्या कि मैं फटाफट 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 ऐसे छोटे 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 signals दे रहा हूँ is what is called as summation effect. ठीक है, इसको आप बोलते हो summation, कि जहाँ पे छोटे छोटे stimulus जो है उनका क्या हो गया, एडिशन हो गया है. ओके, उनका एडिशन हो गया है एंड वहां पे आप उसको कह सकते हो कि सबमिशन. नाउ द फिफ्थ प्रॉपर्टी इज ऑल और नन लॉ. ठीक है ना, ऑल और नन लॉ हमें क्या बोलता है कि एक तो आइदर इट विल कंडक्ट जो न्यूरॉन है, इट विल ईदर कंडक्ट टू फुल लेंथ, मतलब पूरा न्यूरॉन तक कंडक्शन हो सकता है, या फिर इट विल नॉट कंडक्ट एट ऑल. सो सब बीच में नहीं होता कि आधा स्टिमुलस हो गया है या आधा स्टिमुलस पास हुआ, ऐसा नहीं होता. देयर विल बी आइदर फुल कंडक्शन ऑफ द स्टिमुलस थ्रू आउट द न्यूरॉन और देयर विल बी नो कंडक्शन एट ऑल. This is what is called as all or none law. Now, moving on to the sixth part, which is refractory period. Refractory period. Now, refractory period का मतलब क्या होता है? Refractory period मतलब it is a time interval. इट इज अ टाइम इंटरवल जिसके अंदर नर्व फेल्स टू रिस्पॉन्ड टू सेकेंड स्टिमुलस को रिस्पॉन्ड करने के लिए वो नर्व फेल हो जाता है एंड दिस रिफैक्टरी पीरियड इज जनरली इन मिली सेकेंड्स. उसको आप बोलते हो रिफैक्टरी पीरियड, जहाँ पे एक कंडक्शन मान लो हो गया है तो दूसरा कंडक्शन होने से पहले देर विल बी अ स्मॉल ब्रेक यू कैन से, और वो ब्रेक एक मिली सेकेंड का होता है एंड वो मिली सेकेंड का जो ब्रेक है उस दौरान देर विल बी नो कंडक्शन ऑफ एनी सेकेंड स्टिमुलस. सेकेंड स्टिमुलस का कंडक्शन बिल्कुल भी नहीं होता. ठीक है, अभी अगर आप सेवेंथ पॉइंट पे देखोगे तो सेवेंथ प्रॉपर्टी अगर यू सी, इट इज व्हाट इज कॉल्ड एज द सिनेप्टिक डीले. नाउ व्हाट डू यू मीन बाय द वर्ड. ठीक है, अभी अगर मान लो कि इम्पल्स जो है, ठीक है, कोई भी इम्पल्स आ रहा है, सो इट इज़ गोइंग टू टेक अप्रॉक्सीमेटली 0.3 टू 0.5 मिली सेकेंड्स टू क्रॉस सिनेप्स, बिकॉज सिनेप्स एक छोटा सा स्पेस है तो वो स्पेस को क्रॉस करने के लिए जो इम्पल्स है वो इतना टाइम लेता है 0.3 टू 0.5. नाउ दिस टाइम, ये जो टाइम है जो 0.3 टू 0.5, दिस टाइम इज रिक्वायर्ड to release the neurotransmitter. Neurotransmitter को release करने में ये time required होता है, जिसके वजह से there is a short delay. Yes, now delay can happen throughout the neuron and that delay is called a synaptic delay. Why is it so? Because at that point of time neuron has to conduct or release the neurotransmitter and that
डीले विच इज ऑब्जर्व्ड इज जनरली 0.3 टू 0.5 मिली सेकेंड्स. ओके माई डियर स्टूडेंट्स, नाउ गोइंग ऑन टू द एट्थ प्रॉपर्टी विच इज सिनेप्टिक फटीग. सिनेप्टिक फटीग. नाउ सिनेप्टिक फटीग मतलब क्या? सिनेप्टिक फटीग इज एन अबिलिटी और अ प्रॉपर्टी ऑफ अ न्यूरॉन वेयर सिनेप्स के अंदर का ट्रांसमिशन. ओके, जो सिनेप्स के अंदर जो ट्रांसमिशन हो रहा है दैट हॉल्ट्स टेम्पररीली वो हॉल्ट हो जाता है. ये क्यों होता है? तो मेनी रीजंस है. वन सच रीजन इज एग्जॉशन ऑफ न्यूरो ट्रांसमीटर. एंटी लिख रहा हूँ, न्यूरो ट्रांसमीटर खत्म हो चुका है, इसकी वजह से देर विल बी अ शॉर्ट गैप और अ हॉल्ट, दैट इज व्हाट इज कॉल्ड एज द सिनेप्टिक फटीग. ओके, एट्थ प्रॉपर्टी इज द वेलोसिटी. ओके, नाउ वेलोसिटी मतलब क्या? कि ठीक है, नाउ द ट्रांसमिशन जो इम्पल्स का मूवमेंट है ना गाइस, इम्पल्स का जो ट्रांसमिशन है ना, दैट इज वेरी वेरी फास्ट. ठीक है, इट इज हायर इन लॉन्ग एंड थिक नर्व्स. जो नर्व्स काफ़ी बड़े हैं, जो नर्व्स काफ़ी लंबे हैं, वहाँ पे ट्रांसमिशन काफ़ी ज़्यादा हायर होता है. इट इज़ ऑल्सो हायर इन होम्योथर्म्स. होम्योथर्म्स पता है क्या? वार्म ब्लडेड एनिमल जिसको बोलते हैं, जैसे हम लोग ह्यूमंस. देन पोकिलियोथर्म्स, रेप्टाइल्स वगैरह. ठीक है, उनके कंपेरिजन में होम्योथर्म्स का कंडक्शन जो रेट है वो काफ़ी ज़्यादा फास्ट होता है. नाउ दैट द जनरल रेट इज़ अप्रॉक्सीमेटली 100 टू 120 मीटर पर सेकेंड इन ह्यूमन्स. ह्यूमन्स के अंदर 100 से 120 मीटर पर सेकेंड का स्पीड जाता है. एंड एज अपोज इफ वी टॉक अबाउट ऑटोनॉमिक और इनवॉलेंटरी नर्व्स, इन नर्व्स का स्पीड इन कंपेरिजन इज जस्ट 10 टू 20 मीटर पर. यस, सिमिलर फैशन में कंडक्शन इज ऑल्सो फास्टर. कंडक्शन इज फास्टर इन मेड्यूलेटेड न्यूरॉन. कैन यू जस्ट रिकलेक्ट दिस? मेड्यूलेटेड न्यूरॉन में कंडक्शन फास्ट होता है. हम लोगों ने कल लास्ट वाले लेक्चर में जो देखा था कि मेड्यूलेटेड न्यूरॉन एक माइलिन शीट से कवर होता है, इसकी वजह से वहाँ पे सिग्नल एक नोड से दूसरे नोड से तीसरे नोड पे जंप होता है, तो फास्ट सिग्नल का ट्रांसमिशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा फास्ट होता है. ठीक है, तो दिस प्रोसेस इज एग्जैक्टली वॉट इज कॉल्ड एज द वेलोसिटी. कि यहाँ पे कैसा हो जाता है कि ट्रांसमिशन जो है ना उसका फ्लो कुछ इस तरीके से रहता है. ठीक है, यू हैव अ इम्पल्स. ठीक है, इट गोज टू द प्री सिनेप्टिक न्यूरॉन. ना प्री सिनेप्टिक न्यूरॉन मतलब क्या? सिनेप्स के पहले वाला न्यूरॉन. देन इट इज गोइंग टू गो टू द सिनेप्स. यस, सिनेप्स इट इज गोइंग टू गो टू द पोस्ट सिनेप्टिक न्यूरॉन. राइट राइट. एंड ये जो सिनेप्स है ना बीच में, ये जो सिनेप्स आया ना बीच में, कहने से यहाँ पे क्या होने वाला है? यहाँ पे देर विल बी रिलीज ऑफ न्यूरो ट्रांसमीटर. न्यूरो ट्रांसमीटर यहाँ पे रिलीज हो जाएगा जिसकी वजह से कंडक्शन हो जाएगा. सो जनरल फ्लो ऐसा होता है कि इम्पल्स एक न्यूरॉन से आता है तो वो प्री सिनेप्टिक न्यूरॉन पे रहता है. प्री सिनेप्टिक से सिनेप्स में आएगा, वहाँ पे न्यूरो ट्रांसमीटर रिलीज हो जाएगा जिसकी वजह से सिग्नल विल बी ट्रांसफर टू द पोस्ट सिनेप्टिक न्यूरॉन. दैट इज हाउ द फ्लो इज. बट अगर हम लोग जनरल बात करना चाहे, सो वी हैव टू ऑल्सो डिस्कस अबाउट द टाइप्स ऑफ सिनेप्सिस. ठीक है, ये भी हमको समझना ज़रूरी है. सो लेट्स अंडरस्टैंड द टाइप्स ऑफ सिनेप्सिस. सबसे पहला टाइप इज व्हाट इज कॉल्ड एज द इलेक्ट्रिकल सिनेप्स. काफी इजी है इलेक्ट्रिकल सिनेप्स. इट
it is very easy to understand. Now, what electrical synapse exactly states? So, the very first is gap between neighboring neurons. मतलब आजू बाजू के neurons के बीच का जो gap है is very narrow. मतलब ज़्यादा gap नहीं होता, काफ़ी ज़्यादा छोटा होता है. ठीक है, नाउ इनका जो सिनेप्स है दैट इज़ मैकेनिकल, बिकॉज इलेक्ट्रिकल बोला है मतलब डेफिनेटली यहाँ पे चार्जेस का इन्वॉल्वमेंट रहने वाला है. यस, सो ओनली एंड ओनली ट्रांसमिशन विल हैपन व्हेन द कंडक्शन इज थ्रू मैकेनिकल मीन्स. द गैप, जो गैप दिख रहा है, वो जो गैप का हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं, दैट इज़ अप्रॉक्सीमेटली 3.8 नैनोमीटर डिस्टेंस. ठीक है, एट द सेम टाइम इलेक्ट्रिकल सिनेप्सिस आपको उस जगह पे मिलते हैं. इलेक्ट्रिकल सिनेप्सिस आर फाउंड इन दोज प्लेसेस वेयर यू रिक्वायर और अवर बॉडी रिक्वायर्स फास्टर रिस्पॉन्स टाइम. ओके, जहां पे आपके बॉडी को फास्टर रिस्पॉन्स चाहिए, जैसे फॉर एग्जाम्पल डिफेंस मैकेनिज्म्स. ओके, डिफेंस मैकेनिज्म्स के अंदर आपको रिस्पॉन्स काफ़ी ज़्यादा तेज़ लगता है, तो वहाँ पे यू विल हैव इलेक्ट्रिकल कंडक्शन और इलेक्ट्रिकल सिनेप्सिस. वन मोर इम्पॉर्टेंट थिंग टू नोट आर दैट इज़ दे आर बाई डायरेक्शनल. आई अज्यूम दैट यू विल नो वॉट इज़ बाई डायरेक्शनल माई डियर स्टूडेंट्स. बाई डायरेक्शन मतलब जो दोनों तरीके से फ्लो हो सकता है, ऐसे भी जा सकता है, ऐसे भी जा सकता है. सो इन बोथ द वेज इट कैन फ्लो एट द सेम टाइम आइदर. ना, the transmission can be in either directional, and sometimes it is also observed that this synapse is also unidirectional. kuch jagah pe signal is only in one way. Yes, one way, so it can also be unidirectional. But generally when there is defense systems or defense mechanisms involved, wahan pe the systems are bidirectional. Yes, my dear students, this is the first type of synapse what we are talking. Now let's go on to the talking about the chemical synapse, which is very very important. Yes, now what do you mean by chemical synapse? Sabse pehle now understand this ki the chemical synapse jo hai, they are actually present in muscles or they are present in gland. Okay, यहाँ पे जो गैप है तो ये थोड़ा सा वाइडर है, इट इज़ अबाउट 20 to 40 नैनोमीटर. यस, गैप थोड़ा ज़्यादा है. एंड यहाँ पे ना एक टिपिकल जंक्शन इन्वॉल्व होता है गाइस. ठीक है, दिस जंक्शन इज कॉल्ड एज न्यूरो मस्क्यूलर जंक्शन. क्या बोलेंगे उसको? न्यूरो मस्क्यूलर जंक्शन. मतलब जो न्यूरॉन का एंड है ना, वो जाके एक तो मसल या फिर ग्लैंड को अटैच हो जाता है, देयर बाय गिविंग अ पर्टिकुलर स्टिम्यूलस. जो भी इफेक्ट रहेगा, जो भी सिग्नल का इफेक्ट रहेगा, मान लो कॉन्ट्रैक्शन है, तो मसल्स को इंड्यूस करेगा कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए, मसल्स विल कॉन्ट्रैक्ट. एंड दैट इज हाउ द थिंग्स आर वर्किंग, एंड देयर फोर इट ऑल्सो इन्वॉल्व्स न्यूरो मस्क्यूलर जंक्शन. अभी इसका तो एक ये चीज़ तो समझ गया, बट देर आर डिफरेंट कॉम्पोनेंट्स, यू मस्ट नो दिस. डिफरेंट कॉम्पोनेंट्स ऑफ केमिकल सिनेप्स. केमिकल सिनेप्स के मेनली यू नो द डिस्क्रिप्टिव कॉम्पोनेंट विच आर देर. सबसे पहला इज कॉल्ड एज प्री synaptic terminal. Okay, it is presynaptic terminal which is there. At the same time, there is a synaptic membrane हम लोग हर एक component को detail में discuss करने वाले हैं. ठीक है, now this synaptic membrane is of the post synaptic neuron. Yes, and third major component when it comes, that is the post synaptic neuron.
यस, सो दीज आर द थ्री मेजर कॉम्पोनेंट्स. अभी इसके आगे फ्लो कैसे होता है दैट वी आर गोइंग टू अंडरस्टैंड. बट येस, बिफोर दैट आई वुड लाइक टू ऑल्सो इंट्रोड्यूस अबाउट आवर प्लेटफॉर्म दैट इज स्टडी लाइफ. एट स्टडी लाइफ वी आर हेल्पिंग टू केटर द डिफरेंट नीड्स ऑफ ऑल द स्टूडेंट्स ऑल ओवर. सो अकॉर्डिंगली वी हैव डिजाइंड एंड फ्रेम्ड थ्री डिफरेंट कोर्सेस फॉर आवर स्टूडेंट्स. वन इज द फुल कोर्स विच कवर्स engineering, medical and MHT CET entrance exams and all the preparation of that at just rupees 10,000. If you want to also have a look about evaluation assessment and as to how much you have prepared, how much you know, you want to look where you stand and all of that. So we also have test series which covers IIT JEE, engineering, NEET, medical and MHT CET, that is state entrance exam. At just rupees 999. And if you have any doubt in any of the chapter, okay, any one chapter, if you have doubt, if you want to know any one chapter from physics, chemistry, mathematics or biology, you can definitely get in touch with our micro courses which starts at rupees 99. So I will definitely ask you to just have a look at these courses which are designed in a very custom based fashion which will definitely help you in future, and I highly recommend you to check this out. Now moving on to the flow, the mechanism as to how this exactly is moving or how is this functioning. So इसके अंदर ना process काफ़ी simple है, ठीक है. process जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा simple है. अब इसके अंदर process हो कैसे रहा है, देखो यहाँ पे अगर आपने diagram देखा है तो this is the diagram, ठीक है. Now जो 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 चीज़ मैं highlight कर रहा हूँ, मैं चाहूँगा कि वो चीज़ आप भी देखो. So this is a presynaptic neuron, okay. This is the postsynaptic neuron, okay. जो मैंने हाईलाइट किया है, देन देर इज अ सिनेप्टिक मेम्ब्रेन. दिस इज द सिनेप्टिक मेम्ब्रेन, ठीक है. सो जो तीन कॉम्पोनेंट्स हम लोगों ने हाईलाइट किया वो तो ऑलरेडी यहाँ पे डायग्राम में है, ठीक है. नाउ हो कैसे रहा पता है कि एट वेन एवर देर इज एन इम्पल्स, ओके, नाउ जस्ट पे अटेंशन, ओके. मान लो एक इम्पल्स है, ठीक है. नाउ दिस इम्पल्स इज गोइंग टू बी कैरीड फ्रॉम प्री सिनेप्टिक न्यूरॉन, ओके, प्री सिनेप्टिक न्यूरॉन तक वो कैरी होगा. वहां से नाउ दिस इम्पल्स विल रीच टू द एक्सॉन टर्मिनल. एक्सॉन टर्मिनल मतलब एंड, इफ यू लुक इन द डायग्राम, ओके, एक्सॉन टर्मिनल. नाउ एक्सॉन टर्मिनल के आगे दे हैव स्मॉल स्मॉल सैक्स विच इज कॉल्ड एज, इन साइड द एक्सॉन टर्मिनल दे हैव स्मॉल सैक्स विच आर कॉल्ड एज सिनेप्टिक वेसिकल्स, ठीक है. मतलब हो क्या रहा है कि मान लो आपका इम्पल्स आया है, ठीक है. यहाँ से मान लो यहाँ से इम्पल्स आया है. नाउ इफ यू लुक हियर, यहाँ से इम्पल्स आ रहा है. सो इम्पल्स तो आया, ठीक है. तो अंदर जब इम्पल्स टच होता है ना, एंड में जब वो टच हो जाता है ना, तो वहाँ पे कैन यू सी दिस सर्कुलर बैग्स, दीज आर कॉल्ड एज सिनेप्टिक वेसिकल्स, ठीक है. अब ये जो सिनेप्टिक वेसिकल्स होते हैं ना गाइज, ये सिनेप्टिक वेसिकल्स आर फिल्ड विद न्यूरो ट्रांसमीटर्स, ठीक है. दीज सिनेप्टिक वेसिकल्स दे आर फिल्ड विद न्यूरो ट्रांसमीटर. न्यूरो ट्रांसमीटर्स वो लोग भरे होते हैं एंड दे प्रेजेंट एट द एक्सॉन एंड, ठीक है. नाउ जब वो इम्पल्स, अभी आई एम कंटिन्यूइंग द प्रोसेस फॉरवर्ड, व्हेन दिस इम्पल्स रीचेस टू द एंड, ठीक है. जब वो इम्पल्स एकदम एंड तक पहुंच जाता है, एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम जो कैल्शियम चैनल्स होते हैं ना, कैल्शियम चैनल्स, नाउ दीज कैल्शियम चैनल्स आर वोल्टेज सेंसिटिव, वोल्टेज सेंसिटिव, ठीक है. सर ये क्यों मेंशन करना जरूरी है, बिकॉज जो इम्पल्स आ रहा है गाइज, वो इम्पल्स चार्जेस के फॉर्म में आ रहा है. सो जैसा ही वो इम्पल्स नीचे आ जाता है, वैसे ये, कैन यू सी दिस, दीज आर द कैल्शियम चैनल्स. नाउ दीज कैल्शियम चैनल्स विल क्विकली ओपन अप, या नाउ द मोमेंट दीज कैल्शियम चैनल्स ओपन, दीज कैल्शियम चैनल्स का पूरा रेगुलेशन इज बाय वोल्टेज सेंसिटिविटी. So as soon as impulse will come in the end of the neuron, there will be these calcium channels which will open up. Now these, when these calcium channel opens up, ठीक है, जैसे calcium channel खुल जाता है, वैसे calcium ion will diffuse inside
द मेमरी, मतलब सारे के सारे कैल्शियम आयन जो रहेंगे वो सारे के सारे अंदर आना शुरू कर देंगे. कैन यू सी योर, ये जो मैंने अभी पिंक में, पर्पल में उन्होंने हाईलाइट किया, मैं जो पिंक में हाईलाइट कर, तो सारे कैल्शियम आयन्स अंदर आना शुरू कर देंगे. ठीक है ना. वंस दिस प्रोसेस हैपन्स, कैल्शियम चैनल्स विल, और सॉरी कैल्शियम आयन्स विल बाइंड टू द सिनेप्टिक वेसिकल्स. ठीक है, सिनेप्टिक वेसिकल्स को बाइंड हो जाएंगे एंड सिनेप्टिक वेसिकल्स को जैसे ही वो बाइंड हो जाएंगे, द मोमेंट दिस बाइंडिंग इज डन, दे आर गोइंग टू रिलीज द न्यूरो ट्रांसमीटर बाय अ प्रोसेस ऑफ वॉट इज कॉल्ड एज एक्सोसाइटोसिस. प्रोसेस का नाम क्या है माय डियर स्टूडेंट्स? एक्सोसाइटोसिस. सो एक्सोसाइटोसिस मतलब क्या, कि जहाँ पे वेसिकल बाहर कुछ रिलीज कर रहा है, एंडो मतलब अंदर ले रहा है, एक्सो मतलब बाहर. तो जैसे कैल्शियम अटैच हो जाता है वैसे ये वेसिकल बर्स्ट हो जाता है एंड वेसिकल उसके अंदर का जो न्यूरो ट्रांसमीटर रहेगा वो रिलीज कर देगा. ठीक है, डिपेंडिंग अपॉन वॉट काइंड ऑफ इम्पल्स इट इज, कौन से टाइप का इम्पल्स है, वो एक तो एक्साइटेटरी हो सकता है, मतलब कोई प्रोसेस को स्टार्ट कर सकता है, या फिर वो इम्पल्स कैसे हो सकता है, इनहिबिटरी हो सकता है, कोई प्रोसेस को स्टॉप कर देगा. सो डिपेंडिंग ऑन व्हाट काइंड ऑफ इम्पल्स इट इज द थिंग्स विल हैपन. एंड वंस द ट्रांसमिशन इज ओवर, ठीक है, वंस द ट्रांसमिशन इज ओवर, दैट इज इम्पल्स इज ओवर, एक बार इम्पल्स पास हो चुका है, देयर इज वन मोर एंजाइम व्हिच इज कॉल्ड एज कोलीन एस्टरेज. कोलीन एस्टरेज, ये कोलिन एस्टरेज क्या करेगा पता है, कोलिन एस्टरेज विल डिग्रेड द, कोलिन एस्टरेज इज गोइंग टू डिग्रेड द रेसिडुअल न्यूरो ट्रांसमीटर. मतलब अगर मान लो ये एरिया में कुछ रेसिडुअल न्यूरो ट्रांसमीटर अगर बच गया है तो उस न्यूरो ट्रांसमीटर को ये कंप्लीटली गायब कर देगा. बिकॉज अगर न्यूरो ट्रांसमीटर प्रेजेंट रहा तो देर विल बी रैपिड फायरिंग ऑफ द न्यूरॉन्स विच वी डोंट वॉन्ट. सो वंस दिस इम्पल्स हैज पास्ड, वंस द इम्पल्स हैज बीन कंप्लीट, उसके बाद द प्रोसेस हैज टू स्टॉप एंड देन दैट प्रोसेस विल बी स्टॉप्ड ओनली वेन द न्यूरो ट्रांसमीटर इज कम्प्लीटली डिस्ट्रॉयड. एंड न्यूरो ट्रांसमीटर कैसे डिस्ट्रॉय होगा, तो विद द हेल्प ऑफ एंजाइम विच इज कॉल्ड एज कोलिन एस्टरेज. सो कोलिन एस्टरेज क्या कर देगा, जो रिमेनिंग न्यूरो ट्रांसमीटर है उसको कम्प्लीटली वैनिश कर देगा, जिसकी वजह से दिस न्यूरोन इज रेडी फॉर अ फ्रेश इम्पल्स. सो दैट इज वॉट इज द एंडिंग ऑफ द यू नो कंडक्शन, कि कंडक्शन ब्रॉडली कैसे हो रहा है. यस, नाउ ये हम लोगों ने देख लिया. ठीक है, अभी अपने को ये समझना है कि हाउ द ट्रांसमिशन इनसाइड द नर्व हैपन्स. अभी हम लोगों ने कैसे ब्रॉडली ऊपर ऊपर से चीज़ें देख लिया कि ऐसा हो रहा है, न्यूरॉन के एंड में क्या हो रहा है वो सब देख लिया. अभी हम लोग को समझना है ट्रांसमिशन ऑफ नर्व इम्पल्स. ओके, ट्रांसमिशन ऑफ नर्व, ये अभी हम लोग को समझना है. तो इसके लिए अभी देखो, इसके लिए ना ब्रॉडली विल फर्स्ट यू नो सेटल थिंग्स आउट लिटिल बिट. सबसे पहले ट्रांसमिशन जो होता है ना, सी अंडरस्टैंड दिस, ट्रांसमिशन विच इज हैपनिंग ऑफ इम्पल्स इज कंप्लीटली बेस्ड ऑन चार्जेस. ओके, इट इज कंप्लीटली बेस्ड ऑन चार्जेस एंड सो व्हेनेवर these charges are present only then the transmission will happen, but these charges are separated by plasma membrane. So plasma membrane से वो charges separate होता है across the membrane. मतलब for example अगर मैं यहाँ पे ये बात करूँ कि मान लो यहाँ पे एक membrane बना रहा हूँ, ठीक है, एक exon का membrane बना रहा हूँ. सो अभी एक्सॉन का जब मैं मेम्ब्रेन बनाऊंगा यहाँ पे, सो यहाँ पे मान लो कि यहाँ पे एक चार्ज है, यहाँ पे एक चार्ज है, यहाँ पे एक, तो द चार्जेस विच आर प्रेजेंट दे आर सेपरेटेड थ्रू एंड थ्रू. ठीक है, वो जो चार्जेस रहेंगे ना दे विल बी सेपरेटेड. मतलब जब मान लो अंदर नेगेटिव नेगेटिव है, बाहर पॉजिटिव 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 है, सो जो चार्जेस है वो कौन सेपरेट कर रहा है, दीज चार्जेस आर सेपरेटेड बाय प्लाज्मा मेम्ब्रेन. यस माय डियर स्टूडेंट्स, नाउ द external tissue fluid, okay, external tissue fluid has predominance of sodium
एंड पोटेशियम, बट द मोस्ट एक्टिव जिसको हम लोग डोमिनेंट बोल सकते हैं, दो होते हैं, एक होता है सोडियम एंड दूसरा होता है क्लोरीन, ये याद रखना है आपको, याद रखना है. साथ ही पोटेशियम का जो डोमिनेंस होगा ना, पोटेशियम इज द डोमिनेंट इन द इंट्रासेलुलर फ्लूइड. इंट्रासेलुलर फ्लूइड मतलब इन शॉर्ट एग्जॉन के अंदर. बट सिर्फ पोटेशियम होता है क्या? तो नहीं, पोटेशियम सिर्फ पोटेशियम नहीं होता. अभी अभी अगर मुझे यू नो एक रेस्टिंग स्टेट में अगर न्यूरॉन को लेके जाना है, दैट इज यू नो अंडर अ पर्टिकुलर पोलराइज्ड स्टेट. अभी देखो एक वर्ड आ रहा है नया, पोलराइज्ड स्टेट. पोलराइज्ड स्टेट मतलब जहाँ पे न्यूरॉन जो है वो रेस्टिंग स्टेट पे है, ठीक है, रेस्टिंग स्टेट पे. तो जब न्यूरॉन रेस्टिंग स्टेट पे होता है, जब न्यूरॉन रेस्टिंग स्टेट में है, एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम सोडियम आयन विल बी एट हायर क्वांटिटी इन आउटसाइड ऑफ द एक्सोनल मेम्ब्रेन एंड के प्लस अलोंग विथ नेगेटिवली चार्ज्ड प्रोटीन्स और न्यूक्लिक एसिड्स, दीज आर प्रेजेंट इनसाइड. ठीक है, मतलब नेट चार्ज इनसाइड क्या हो गया? नेगेटिव. नेट चार्ज आउटसाइड क्या हो गया? पॉजिटिव. एंड दैट इज हाउ द सिस्टम इज मेंटेन्ड और सेपरेटेड. मतलब सोडियम की वजह से एग्जॉन के बाहर पॉजिटिव चार्ज है एंड पोटेशियम नेगेटिव प्रोटीन्स एंड न्यूक्लिक एसिड्स के वजह से इंटरनल एग्जॉन मेम्ब्रेन का जो इंटरनल एरिया है वहाँ पे द नेट चार्ज इज नेगेटिव. ठीक है, बट एट द सेम टाइम वी शुड ऑल्सो नोट दैट सम सोडियम एंड पोटेशियम ऑलवेज लीक्स. ठीक है, हमेशा थोड़ा सा सोडियम थोड़ा सा पोटेशियम लीक होते रहता है एंड दिस लीकिंग इज नाउ स्टॉप्ड बाय द हेल्प ऑफ अ पंप विच इज कॉल्ड अ सोडियम पोटेशियम पंप. सो सोडियम पोटेशियम पंप विल एक्टिवली, इट इज गोइंग टू एक्टिवली रिस्टोर द आयंस. मतलब जो आयन जिस जगह पे थे उसको एक्टिवली वो रिस्टोर करते रहता है एंड जिसके वजह से सोडियम जो है वो अपने जगह पे रहेगा, पोटेशियम जो है वो अपने जगह पे रहेगा. आई होप अभी तक पिक्चर जो क्लियर हो चुका है. एंड दिस फोर्सिंग, बिकॉज सी इफ सोडियम इज प्रेजेंट आउटसाइड इट इज गोइंग टू लीक इनसाइड, पोटेशियम इज गोइंग टू लीक आउटसाइड. सो मतलब कहीं ना कहीं उनको मुझे फोर्स करना पड़ेगा अगेंस्ट द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडिएंट विच इज अ एक्टिव ट्रांसपोर्ट मैकेनिज्म. सो एक्टिवली कंटिन्यूसली वो ट्रांसपोर्टेशन होते ही रहता है बिकॉज देर इज सम माइनर लीक्स विच इज हैपनिंग. ठीक है, नाउ दिस एक्टिव प्रोसेस, ओके, दिस एक्टिव प्रोसेस विल रिक्वायर एटीपी, बराबर, बिकॉज ये अगेंस्ट द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट है. सो नाउ इधर सोडियम एंड पोटेशियम विल क्रिएट अ नेट पोटेंशियल डिफरेंस. ओके, इट इज गोइंग टू क्रिएट अ नेट पोटेंशियल डिफरेंस ऑफ अबाउट -50 to -100 millivolts, बट एवरेज there is -70 millivolts. This is how the complete concentration is there. ठीक है, ना इसके बाद ना this potential which you see is what is called as the resting potential. मतलब polarized state में जब neuron है तब उसको आप resting potential बोलते हो. and now this प्रोसेस और दिस रेस्टिंग पोटेंशियल में क्या हो जाता है पता है कि देर इज सम परमिएबिलिटी विच इज मोर परमिएबल ड्यू टू सम परमिएबिलिटी के प्लस जो है पोटेशियम जो है इट इज मोर परमिएबल. ओके, मोर परमिएबल देन एनी देन सोडियम. सोडियम के कंपैरिजन में पोटेशियम काफी ज्यादा परमिएबल होता है तो डिफ्यूजन कंटिन्यूसली होते रहता है एंड जिसके वजह से ना
The membrane which is present is it is not only has the leakage channels, but they also have these gated channels will maintain the electrical neutrality. So in short, the electrical neutrality which is seen is actually maintained by these sodium potassium pumps. Are you getting my dear student? So basically क्या हो रहा है कि अभी इसके अंदर एक चीज हम लोग को समझना जरूरी है कि भाई हम लोगों ने ये तो देख लिया कि कौन से आयंस कहाँ पे इन्वॉल्व है, तो हम लोग को ये भी समझना पड़ेगा कि हाउ द जनरेशन ऑफ द नर्व इम्पल्स हैपन्स. सो लेट्स अंडरस्टैंड जनरेशन ऑफ नर्व इम्पल्स. यस, नर्व इम्पल्स जो है वो किस तरीके से जनरेट होता है और वो कैसे जनरेट होता है इस बारे में अभी समझते हैं. ठीक है, तो इसके अंदर ना तीन मेजर स्टेप्स हैं. ठीक है, तीन मेजर स्टेप्स है. नाउ वी हैव अ फ्लो चार्ट इन फ्रंट ऑफ अस, सो लेट्स डिस्कस द थ्री मेजर स्टेप्स. द वेरी फर्स्ट स्टेप इज व्हाट इज कॉल्ड एज डीपोलराइजेशन. ओके, सेकंड, नाउ डीपोलराइजेशन एक बार हो गया, पोलराइजेशन तो पहला था, उसके बाद देयर इज व्हाट इज कॉल्ड एज रीपोलराइजेशन. ओके, नाउ वंस द रीपोलराइजेशन इज ऑल्सो कंप्लीट, ठीक है, रीपोलराइजेशन एक बार कंप्लीट हो गया, देन देयर विल बी अ पोलराइज स्टेट. सो मतलब क्या कि डीपोलराइजेशन है, रीपोलराइजेशन ये मेजर स्टेप्स है. अभी इसके अंदर क्या हो रहा है कि एक बार डीपोलराइजेशन हो गया, उसके बाद रीपोलराइजेशन हो गया. इनिशियली जब भी न्यूरॉन कोई कंडक्शन नहीं कर रहा है, व्हेन देयर इज नो कंडक्शन, एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम द स्टेट व्हिच इज इन्वॉल्वड इज व्हाट इज कॉल्ड एज द पोलराइज स्टेट. ठीक है, सो इसी स्टेट को जहाँ पे देर इज नो कंडक्शन और इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज अ रेस्टिंग पोटेंशियल, इट इज कॉल्ड एज द पोलराइज्ड स्टेट. नाउ आई जस्ट वॉन्ट यू टू हैव योर अटेंशन हियर ऑन द स्क्रीन प्लीज. सो इमेजिन, नाउ दिस इज द फर्स्ट डायग्राम व्हाट वी आर फोकसिंग राइट नाउ. दिस इज अ रेस्टिंग एक्सॉन. देखोगे तो अंदर नेगेटिव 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 है, बाहर पॉजिटिव है. सो पॉजिटिव बाहर किसने मेंटेन किया है, तो सोडियम ने मेंटेन किया. अंदर नेगेटिव किसने मेंटेन किया है, तो पोटेशियम ने मेंटेन किया. यू कैन सी ऑल ऑफ दिस. या सो सोडियम एंड पोटेशियम इज मेंटेनिंग एंड सोडियम पोटेशियम पंप इज कॉन्स्टेंटली मेंटेनिंग द इलेक्ट्रिकल ग्रेडियंट बिकॉज देर इज सम लीकिंग विच इज हैपनिंग, जो हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ है. सो ये जो लीकिंग प्रेजेंट है या जो लीकिंग हो रहा है, दैट लीकिंग इज अवॉइडेड और यू नो इट इज टेकन बैक टू नॉर्मल बाय सोडियम पोटेशियम पंप. अभी क्या कर रहा हूँ पता है मैं, नाउ अप्लाई द स्टिमुलस. कोई भी स्टिमुलस, द मोमेंट स्टिमुलस इज अप्लाइड देर इज सम शिफ्ट, देर इज सम शिफ्ट. सो इसको आप कैन आई सी, इसको मैं पोलराइज्ड बोलूं, कैन आई सी, कैन आई कॉल दिस द फर्स्ट डायग्राम टू बी पोलराइज्ड. यस माय डियर स्टूडेंट, जैसे ही स्टिमुलस अप्लाई हुआ वैसे देर इज सम शिफ्टिंग विच इज हैपन. अब ये शिफ्टिंग क्या है देखो, तो रैपिड इनफ्लक्स ऑफ सोडियम, सोडियम देखो फटाफट अंदर आने लगा. सोडियम पहले कहाँ पे था, सोडियम पहले कहाँ बाहर था, राइट. एंड जैसे सोडियम आया टू मेंटेन द इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी, पोटेशियम वेंट आउट. इस स्टेट को जहाँ पे सोडियम अंदर आता है एंड पोटेशियम बाहर जाता है इज कॉल्ड एज डीपोलराइज स्टेट. पहले पोलराइज था ना, तो डीपोलराइज हो गया अभी, क्योंकि पहले क्या था, पहले पॉजिटिव बाहर था, नेगेटिव अंदर था. जैसे इम्पल्स आ गया वैसे शिफ्ट हो गया चार्जेस, वैसे चार्जेस शिफ्ट हो गया. सो पहले पोलराइज्ड स्टेट था, अभी कैसे हो गया, अभी डीपोलराइज स्टेट हो गया है. सो डीपोलराइज स्टेट में व्हाट इज हैपनिंग कि दिस एंटायर, नो द एंटायर एक्सॉन विल नॉट कंप्लीटली डीपोलराइज्ड. जिस लोकेशन पे स्टिमुलस अप्लाई हुआ है उसी लोकेशन पे डीपोलराइज होता है. इफ यू लुक एट द डायग्राम, बाकी सारा का एरिया देखो, सारा का सारा एरिया बाकी पोलराइज्ड है, बाकी एवरीथिंग इज पोलराइज्ड. ओनली द रीजन वेयर द स्टिमुलस इज अप्लाइड इज एक्चुअली डीपोलराइज्ड. सो दिस एक्सॉन इज कॉल्ड एज द एक्साइटेड एक्सॉन बिकॉज देयर इज सम स्टिमुलस व्हिच इज गिवन. नाउ दिस डीपोलराइजेशन का वेव जो है ना, इट विल मूव फॉरवर्ड. ठीक है, ये आगे मूव होगा, आगे मूव होगा. तो कैन यू सी सेम थिंग इज हैपनिंग हियर, बट बिकॉज डीपोलराइजेशन यहाँ पे शिफ्ट हुआ है, तो कैन यू सी उसके पहले वाला एक्सॉन विल गेट बैक टू नॉर्मल, इट विल गेट बैक टू नॉर्मल. सो दिस नॉर्मलाइजेशन इज व्हाट इज कॉल्ड एज रीपोलराइज्ड, राइट. तो मतलब क्या हो रहा है कि देर इज अ ट्रांसमिशन ऑफ अ वेव, एक वेव की तरह ट्रांसमिट हो रहा है. मतलब पहले
यहाँ पे मान लो यहाँ पे इनिशियली इमेजिन दिस वे, ठीक है, जस्ट इमेजिन करो जो मैं बोल रहा हूँ कि मान लो एक एक्सॉन है, वो एक्सॉन है, तो पहले इनिशियली कैसा था, पोलराइज था। मान लो स्टिमुलस यहाँ से आ गया, स्टिमुलस यहाँ से आ गया, तो ये डीपोलराइज हो गया, बट ये अभी भी वैसा का वैसा, ठीक है। सो ये डीपोलराइज हो गया, तो ये डीपोलराइजेशन का वेव आगे जाएगा, सो आगे वाला जो पोलराइज था वो डीपोलराइज हो गया, बट ये वापस रीपोलराइज हो गया, बिकॉज ये बैक टू नॉर्मल आ गया। सो जो बैक टू नॉर्मल वाला स्टेट यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूँ, वही तो रीपोलराइजेशन है। सो दिस वेव विल कंटिन्यूसली मूव अहेड। सो जहां से वो मूव हुआ उसके पीछे वाला एरिया विल बिकम रीपोलराइज्ड। बट इफ यू नोटिस केयरफुली, डीपोलराइजेशन वापस पूरे एक्सॉन का नहीं हुआ है, वापस यहाँ पे अभी भी पोलराइज स्टेट है। सो हम लोग कैन आई से दिस ट्रांसमिशन विल फर्दर मूव, एंड वापस फर्दर मूव होगा, तो ये जो पोलराइज स्टेट है, ये जो पोलराइज स्टेट प्रेजेंट है, दिस पोलराइज स्टेट विल बिकम डीपोलराइज्ड। वो डीपोलराइज हो गया तो ये एरिया क्या हो जाएगा, गेस करो, थिंक ये एरिया क्या हो जाएगा। Yes, correct. This will become repolarized. So, मतलब क्या हो रहा है? ऐसा फ्लो हो रहा है चैनल, ना पूरा नेटवर्क के जरिए ये पूरा फ्लो हो रहा है, दैट इज व्हाट इज कॉल्ड एज पोलराइजेशन एंड डीपोलराइजेशन ऑफ अ न्यूरॉन। यस, जो ही हम लोग स्टेप्स देखे हैं यहाँ पे, अगर अभी इसको स्टेप वाइज हम लोग डालने जाए, तो सबसे पहले क्या है, देयर इज एप्लीकेशन ऑफ स्टिमुलस, हम लोगों ने स्टिमुलस अप्लाई किया, परमिएबिलिटी ऑफ द मेम्ब्रेन चेंजेस एट एज इट बिकम्स मोर परमिएबल टू सोडियम, बिकॉज सोडियम का जो चेंजेस है वो है, सोडियम आयंस विल डिफ्यूज इन टू द न्यूरॉन फ्रॉम ECF। जैसे स्टिमुलस अप्लाई हो गया ना, तो सोडियम अंदर आ गया, देखो थर्ड पॉइंट वैलिड हो गया। थर्ड पॉइंट की ECF मतलब एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूड, ECF बोले तो एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूड। सो सोडियम आयंस जो है दे विल डिफ्यूज इन टू द न्यूरॉन्स, नंबर ऑफ पॉजिटिव आयंस इन साइड द एक्सॉन इंक्रीजेस, बिकॉज अभी सारा पॉजिटिव पॉजिटिव हो रहा है, राइट, सोडियम भी पॉजिटिव आ रहा है, तो अंदर रैपिड पॉजिटिव चार्ज इंक्रीज हो रहा है, जिसकी वजह से जो रेस्टिंग पोटेंशियल था मेम्ब्रेन का क्या था, -70 millivolts था, याद करो जरा, वो 70 millivolts विल चेंज फ्रॉम -70 टू +30, एंड दिस इज व्हाट इज कॉल्ड एज एक्शन पोटेंशियल। क्या बोलेंगे उसको, एक्शन पोटेंशियल। नाउ सिंस द पोलैरिटी हैज बीन रिवर्स्ड फ्रॉम द नेगेटिव ऑन आउटसाइड एंड पॉजिटिव इनसाइड, इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज डीपोलराइजेशन। कैन यू से यस? Why? Because sodium पहले बाहर था, तो positive बाहर था, फिर negative अंदर था, but जैसे stimulus apply हुआ, positive अंदर हो गया, negative बाहर हो गया, यही process को आप क्या बोलते हो, depolarization। Repolarization में क्या होगा, at the peak of the action potential, that is +30 millivolt, sodium channels will close and potassium gates will open। तो सोडियम का जो गेट है वो बंद हो जाएगा, एंड नाउ पोटेशियम गेट्स विल ओपन, द मेम्ब्रेन बिकम्स परमिएबल टू K+ आयंस विल डिफ्यूज आउट ऑफ द मेम्ब्रेन। ये देखो बाहर निकलना शुरू हो जाएंगे, एंड इनसाइड द मेम्ब्रेन विच विल बिकम लेस एंड लेस पॉजिटिव एंड बिकम्स नेगेटिव वंस अगेन, वापस नेगेटिव हो गया। सो एक्सोप्लाज्म इनसाइड बिकम्स नेगेटिवली चार्ज एंड ECF बिकम्स पॉजिटिवली चार्ज रिस्पेक्टिवली। सो रीपोलराइजेशन में क्या है, रीपोलराइजेशन इज एक्चुअली बैक टू नॉर्मल, सिंपल लैंग्वेज इट इज बैक टू नॉर्मल। जो पहले जैसा स्टिमुलस था, जैसा पहले एप्लीकेशन हो रहा था, वैसे एग्जैक्टली वापस हो गया है। सो आई होप कि आपको ये चीज़ें समझ में आ रही होंगी कि हमें एग्जैक्टली क्या बोलने का कोशिश कर रहा हूँ, कि द प्रोसेस इज सो इलेबोरेट, द प्रोसेस इज सो एक्सटेंसिव दैट द जनरेशन ऑफ द नर्व इम्पल्स इज इन्वॉल्विंग 3 processes और 3 steps, पोलराइज, डीपोलराइज, रीपोलराइज। पोलराइज मतलब रेस्टिंग स्टेट -70 का, डीपोलराइजेशन मतलब जब स्टिमुलस आता है, स्टिमुलस आया, स्टिमुलस हिट किया, देन देर इज अ चेंज एंड देन देर इज ट्रांसफर ऑफ चार्जेस, देन वंस द स्टिमुलस मूव्स अहेड, डीपोलराइजेशन का रीपोलराइजेशन हो जाता है, एंड थिंग्स विल गो ऑन दैट वे, एंड दैट इज हाउ द कंडक्शन विल हैपन। सो कंडक्शन इज नॉट अ वन स्टेप प्रोसेस, लेट्स अंडरस्टैंड दिस, कि कंडक्शन वन स्टेप प्रोसेस बिल्कुल भी नहीं है। इट इन्वॉल्व्स सीरीज ऑफ चेंजेस, इट इन्वॉल्व्स सीरीज ऑफ मैकेनिज्म्स बाय विच अ इंडिविजुअल कंडक्शन विल हैपन, एंड ये ऐसा हो रहा है पूरे न्यूरॉन्स में, हमारे नर्वस सिस्टम के जितने भी न्यूरॉन्स हैं, सारे के सारे न्यूरॉन्स में ये चीज़ हो रहा है। सो डेफिनेटली ये चीज़ जो है उसके लिए चार्जेस आपको लगता है, कंडक्शन के लिए चार्जेस लगता है। सो हम लोगों ने इस मॉड्यूल में क्या पढ़ा, तो हम लोगों ने सिनेप्स के बारे में देखा, प्रॉपर्टीज ऑफ नर्व फाइबर्स के बारे में देखा,
टाइप्स ऑफ सिनेप्स के बारे में देखा, केमिकल सिनेप्स देखा, इलेक्ट्रिकल सिनेप्स देखा, वी ऑल्सो अंडरस्टूड ट्रांसमिशन ऑफ नर्व इम्पल्स, हाउ द नर्व इम्पल्स इज ट्रांसमिटेड, हाउ इज इट कंडक्टेड, एंड एट द सेम टाइम हम लोगों ने ये भी समझा कि वो कंडक्शन जो हो रहा है उसके अंदर कौन से तीन प्रोसेस है। तो हम लोगों ने ये जाना कि पोलराइजेशन हो रहा है, डीपोलराइजेशन हो रहा है एंड रीपोलराइजेशन हो रहा है। नेक्स्ट मॉड्यूल में, नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग ह्यूमन नर्वस सिस्टम के बारे में बात करने वाले हैं, जहाँ से पूरा ब्रेन का स्टोरी चालू होने वाला है। सो अप टिल नाउ आई होप कि आपको ये वीडियो से काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिली होगी, काफ़ी कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हुए रहेंगे। इफ़ एट ऑल यू हैव लाइक्ड अवर एफर्ट, प्लीज डू कंसिडर सब्सक्राइबिंग टू अर चैनल विच इज स्टडी लाइव, लाइक अवर वीडियो, शेयर इट टू योर फ्रेंड्स, एंड इफ यू हैव एनी काइंड ऑफ डाउट्स प्लीज कमेंट इट इन द कमेंट सेक्शन, वी विल डेफिनेटली आंसर इट, एंड इफ यू हैव एनी काइंड ऑफ डाउट्स फील फ्री टू गेट इन टच विद अस। आई विल ऑल्सो हाईली रिकमेंड यू टू चेक आवर कोर्सेज विच आर the full courses, test series and micro courses, you will definitely be impressed about it and you will definitely like it. So please do check those courses, and till then stay safe, keep studying, subscribe to Study Life, and I'll see you in the next lecture. All the best.